सब्सक्राइब करें रचित सोनी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग कर रहे हैं Realme 3 की। ये फ़ोन आपको फ्लिपकार्ट पे मिलेगा और मैंने इसको फर्स्ट सेल में बुक किया था और इसमें आपको 500 रुपये का मुझे डिस्काउंट भी मिला है। तो देखते हैं आज ये फ़ोन में और आपको बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है और ये फ़ोन कैसा है आपको बताएंगे। चलिए तो अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बॉक्स के ऊपर की बात करें तो इसमें आपको 3 दिखाया गया है और नीचे लिखा है रियलमी 3 और साइड में भी आपको Realme 3 दिखाया गया है। अगर हम सीधे बॉक्स के पीछे की बात करते तो चारों तरफ से आपको बॉक्स बिल्कुल सिंपल ही दिखा देते, जैसे आपके आपको Realme के बॉक्स मिलते हैं, सेम साइज रहता है, बस टेक्सचर कलर वगैरह ये लोग चेंज कर देते, बाकी सेम बॉक्स है। अब बॉक्स में अगर हम सबसे पहले देखें तो Realme 3 है और कलर आपको एक ब्लैक है और मेरे पास का एक डायनेमिक ब्लैक कलर भी है। और इसमें आपको एक चार्जर की रेटिंग पर दी गई है 5 वोल्ट 2 एम्पियर और ये 3 GB 32 GB वाला रैम वेरिएंट है। चलिए बाकी हम फ़ोन को ओपन करते हो। ये रहा इसका दूसरा वेरिएंट, को दिखा देते हैं। ये रहा इसका डायनेमिक ब्लैक। तो आप आज हम डायनेमिक ब्लैक को खोलते हैं, ब्लैक को नहीं खोलते हैं। बाकी का ब्लैक हम कभी बाद में खोलेंगे। चलिए तो फाइनली बॉक्स को ओपन करते हैं। ये रहा आपको बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स देखने को मिलता है। जैसा कि आपको पता है इसमें भी आपको एक TPU केस देखने को मिलेगा, तो इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। जी हाँ, लेकिन जो आपको Redmi MI आपको TPU केस देता है बहुत ही मतलब बेकार क्वालिटी का रहता है, लेकिन इसमें आपको अच्छी क्वालिटी का मिला। ये काफ़ी हार्ड है और आपके फ़ोन को अच्छे से प्रोटेक्ट भी कर देगा। आप इसको हम साइड में रखते हैं और देखते हैं इसमें आपको कुछ क्विक स्टार्ट गाइड भी दी हैं, जिनको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, वैसे कोई नहीं पढ़ता है तो इसको भी साइड में रखते हैं। और ये रहा आपका सिम इजेक्टर पिन, जो कि आपको वीडियो में दिख रहा है। चलिए इसके बाद हम बॉक्स की तरफ आते हैं। तो बॉक्स में आपको फ़ोन दिखाया गया है, फ़ोन को हम बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं और अभी फ़ोन को हम साइड में रखते हैं। और अगर हम बॉक्स में देखें तो जी हाँ, एक आपको इसमें चार्जर मिलता है। इसमें भी आपको कोई ईयरफोन देखने को मिलता है, जैसा कि आपकी डिवाइस में नहीं मिलता है। और अगर इसमें रेटिंग की बात करें तो ये आपको 5 वोल्ट 2 एम्पियर पे मिलती है। ये भी एक फास्ट चार्जर नहीं है, लेकिन फिर भी आपके फ़ोन को अच्छे से चार्ज कर देगा। और अगर हम केबल की बात करें, ये टाइप सी है या फिर नॉर्मल है, तो ये भी देख लेते हैं। जी हाँ, ये एक माइक्रो USB, इसमें भी आपको टाइप सी कोई केबल नहीं मिलती है। और अगर आप नोट 7 की बात करें तो उसमें आपको एक टाइप सी केबल मिलती है 10,000 रुपये में भी। उसमें आपको 1,000 रुपये से ज़्यादा नहीं, उसमें आपको स्नैपड्रैगन 660 मिलता है। तो आप हमको बताएंगे किसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी है। चलिए तो फ़ोन को रैप से बाहर निकालते हैं। ये आपका फ़ोन आप पीछे देखते डायनेमिक ब्लैक आपको कैसे दिखाई दे रहा है। नीचे से आपका थोड़ा ब्लूज टाइप का और ऊपर ब्लैक टाइप का है, तो कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। और सबसे पहले अगर हम ऊपर कैमरे की बात करें तो आपको सबसे ऊपर आपको डॉट या फिर नॉच में V नॉच बोले तो इसमें आपको कैमरा दी गया और आपको फुल व्यू डिस्प्ले मिलती है। और नीचे अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो एक चिन्ह भी इसमें आपको दी गई है। साइड में आपका पावर अनलॉक बटन दिया है। और अगर आप इस साइड की बात करें तो इसमें आपको वॉल्यूम रॉकर वगैरह दी गए हैं। और ऊपर आपको कुछ भी नहीं है। पीछे मेगापिक्सल AI कैमरा मिलता है और पीछे भी आपको 13+2 मेगापिक्सल AI कैमरा मिलता है, जो कि आप इससे बहुत ही अच्छे फ़ोटोशूट ले सकते हो। इसमें आपको हीलियो का P70 प्रोसेसर मिलता है, जो कि अभी नया है और काफ़ी पावरफुल है, जो कि आपके डायरेक्टली स्नैपड्रैगन 660 को आराम से बीट कर देता है। और नीचे को आपको एक साइड आपको माइक्रोफोन का ग्रिल मिलता है, एक आपको स्पीकर ग्रिल मिलता है। आपको 3.5 mm जैक इसमें आपको मिल जाता है। और ये आपका चार्जिंग पोर्ट आप देख सकते हैं, इसमें आपको टाइप सी नहीं है। और ये आपका रियर फिंगरप्रिंट स्कैनर है। तो चलिए फाइनली फ़ोन को बूट करते हैं और देखते हैं और इसमें आपको कौन सा एंड्रॉयड मिलता है। और कलर OS इसमें 6 तो आपको आउट ऑफ बॉक्स, जैसा कि माधव सेठ ने बताए थे, इसमें आपको कलर OS 6 मिलेगा, तो उसको आपको मिलेगा ही। चलिए तो फाइनली फ़ोन को बूट करते हैं। फ़ोन बूट हो रहा है, आपको Realme दिखाई दे रहा है, पावर्ड बाय एंड्रॉयड।
फ़ोन बूट हो चुका है। इसको हम जल्दी से सेटअप कर देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। फ़ोन कम्प्लीटली आपके सामने बूट हो चुका है। ये सकते आपको इसमें कलर वाइज 6 दिख रहा है, ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और पिछले Realme की से फास्ट है। जो Realme 2 आया था वो मुझे सबसे अच्छा फ़ोन लगा। Realme 2 Pro से भी अच्छा Realme 2 मुझे लगा। अब बाकी जिसको जैसा भी लगा हो, तो हम सेटिंग में जाके देखते हैं इसमें आपको एंड्रॉयड कौन सा मिलता है। और पिछली बार से काफ़ी फास्ट हो चुका है। जी हाँ, इसमें भी आपको पाई मिलता है, और इसमें भी आपको अपडेट मिलते रहेंगे जैसा कि Realme बोला है। और जितने भी Realme के पुराने फ़ोन हैं उसमें भी आपको अपडेट आ ही रहे होंगे, या जिसमें नहीं आएंगे तो उसमें भी आ गए होंगे। और प्रोसेसर आप देख लीजिए ऑक्टा कोर, जो कि हमने आपको बताया था, Helio का P70 मिलता है। और ये 3 GB वाला रैम वाले वेरिएंट है, और आपको 32 GB में से 19.4 GB अवेलेबल हो जाती है। तो ये काफ़ी कम है, लेकिन फिर भी ठीक है। और इस सिक्योरिटी पैच की बात करें तो आपको जनवरी 5 का 2019 का सिक्योरिटी पैच मिलता है। तो ये रहा। और आपको इसमें असिस्टेंट, जैसा कि हर सभी में असिस्टेंट मिलता है, इसमें भी आपको मिल ही गया है। इसमें आपको बताते हैं इसका फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक कितना फास्ट है, क्योंकि जो पिछले बार की Realme की डिवाइस थी वो काफ़ी फेस अनलॉक तो काफ़ी फास्ट था। हालांकि उनका फिंगरप्रिंट स्कैनर इतना फास्ट नहीं रहता है, लेकिन जो उनका फेस अनलॉक है वो काफ़ी फास्ट रहता है। ये जो नया UI काफ़ी अच्छा है पिछली बार से, और काफ़ी फास्ट वर्क भी कर रहा है। चलिए हम जल्दी से इसमें सबसे पहले फिंगरप्रिंट टेस्ट कर लेते हैं, इसके बाद फेस अनलॉक टेस्ट करेंगे। ऐड फिंगर 1 2 3 4 5 6 कॉमनली ओके 1 2 3 4 5 6। ठीक है, फिंगर पे आपको हाथ लगाना है। आपका फिंगरप्रिंट सेटअप हो चुका है, थोड़ा और करना है इस बार। और कंटिन्यू। ये आपका फिंगरप्रिंट सेटअप हो चुका है। चलिए इसको ऑफ करते हैं। और ये रहा, ये देखिए तुरंत ऑन हो रहा है। बिल्कुल भी पिछली बार से बहुत फास्ट हुई, जैसा कि आपको Xiaomi की डिवाइस और OnePlus की डिवाइस में देखने मिलता है, उसी हिसाब से ये भी इस बार Realme ने अपने डिवाइसों को बहुत ही फास्ट कर दिया है। हालांकि इनका अब फेस अनलॉक तो इनका फास्ट था ही, अब इन्होंने फिंगरप्रिंट स्कैनर भी अपना काम किया है, उसको फास्ट कर दिया। और मुझे इनका UI काफ़ी पसंद आ रहा है। और ये आपको, जैसा कि आपने देखा हो सैमसंग की डिवाइसों में आपको जो एज वाला मिलता है, वही सेम फीचर इसमें भी आपको मिला है, देने की कोशिश की है। तो इसमें आपको जो भी आपके फेवरेट कुछ ऐप्स वगैरह है, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह वगैरह, जो भी कैमरा आपको रखना है इसमें आप रख सकते हैं। और ये आपका असिस्टेंट रहा, इसमें आपको मतलब ट्रैकिंग वगैरह भी आपको बता देते हैं, आपने दिन भर में कितना ट्रैक किया है, क्या काम किया है, ये वो मतलब सब कुछ में आपको पता चलता है। चलिए अब इसमें आपको फेस अनलॉक और जल्दी से इनलॉक करके बताते हैं इसका फेस अनलॉक कैसा है। जल्दी से गए, फास्ट कोड, फेस अनलॉक 1 2 3 4 5 6 सेट किया, और इनरोल फेस करेंगे। ये हमने इसमें फेस अनलॉक सेट कर लिया है, तो आपको दिखाते हैं। देखिए, ये जैसे ही आपने इसको ऑन किया, एक बार आपको करना, तुरंत आपका इंस्टेंटली ऑन हो रहा है। इसमें आपको इंस्टेंटली, आपको बीच का कुछ भी देखने को नहीं मिला, बहुत फास्ट है। ये चारों फिंगर हैं, बीच का आपको कुछ भी, आपको कोई इस लॉक स्क्रीन भी देखने को मिले, तुरंत इंस्टेंटली अनलॉक हो रहा है। ये काफ़ी अच्छी बात है। और ये रहा आपका फिंगरप्रिंट। तो फाइनली जो ये Realme का 3 काफ़ी अच्छा फ़ोन है। अगर इसमें आपका बजट 9,000 रुपये है तो आप इसको ले सकते हैं। इसमें आपको कोई भी आगे गेमिंग में भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसमें भी हम आपको बेंचमार्क निकाल के दिखाएंगे कि इस फ़ोन में आपको कितना बेंचमार्क मिलता है, और आपके Xiaomi के Redmi Note 7 Pro के साथ इसके बेंचमार्क भी कंपेयर करेंगे कि इसमें और उसमें कितना डिफरेंस है। आपको वो फ़ोन लेना चाहिए, या फिर अगर आपका बजट इतना ही है तो आपको यही फ़ोन लेना चाहिए। आपको दोनों बातें बताएंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।